everyone. In the last videos, we have discussed quantum numbers and Bohr-Bury rule. Quantum numbers is a set of four numbers which help us to get the information of an electron inside an atom. And Bohr-Bury rule help us to arrange the orbitals in the increasing order of their energies for the filling of the electrons. Today we are going to discuss the rules which are to be followed for filling the orbitals. For this, the first rule is of Bohr principle. It states that in ground state, an electron enters in the orbital of lowest energy first, and subsequently they enter the orbitals of higher energies. What does this mean? That according to Bohr-Bury rule, he said that if we have to find the orbitals in the order of their increasing energies, he gave the n plus l rule. Accordingly, we get the sequence of the orbitals in the increasing order of their energies, that is 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d, 4p, 5s, 4d, 5p and 6s. Now here 3s, 3p and 3d, these are the orbitals of third subshell. But the 4s is in between 3p and 3d, the reason being that energy of 4s is less than 3d. तो इस प्रिंसिपल में क्या कहा गया कि जब भी इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग होगी इनसाइड द ऑर्बिटल्स ऑफ एन एटम द फिलिंग विल बी डन इन दैट वे दैट द ऑर्बिटल्स ऑफ लोअर एनर्जी विल बी फिल्ड फर्स्ट एंड देन द ऑर्बिटल्स ऑफ हायर एनर्जी. पहले जब तक कम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स पूरी तरह फिल नहीं होंगे तब तक इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी वाले ऑर्बिटल में नहीं जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, if we take an element with atomic number 21, if we write the electronic distribution, the distribution will be 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Now counting the electrons still here. अब हमने ये ऐसे क्यों fill किए? क्योंकि हमें पता है कि this is the first shell, उसके अंदर subshell s. s के corresponding orbital भी सिर्फ क्या होगा, one orbital, and each orbital can accommodate two electrons. So first shell, first subshell, and in that first subshell one orbital is there in which two electrons is accommodated. Similarly for 2s, that is 2s2. In case of 2p, we know that p subshell contain three orbitals px, py, and pz. Each orbital can accommodate maximum of two electrons. Hence, in all, in this p subshell, 6 electrons can be accommodated. Similarly, for this 3s, 2 electrons. For this 3p, 6 electrons. अब यहाँ तक हमारे total कितने electrons accommodate हो गए? 2 plus 2, 4. 4 plus 6, 10. 10 plus 2, 12. 12 plus 6, 18. 18 electrons तक यहाँ तक accommodate हो गए. Next, अगर हम sequence में देखें, तो 3p के बाद 3d आना चाहिए क्योंकि 3d इज अ पार्ट ऑफ थर्ड शेल ओनली. लेकिन अगर हम Bohr-Bury रूल के अकॉर्डिंग देखें तो 4s की एनर्जी कम है एज कंपेयर टू 3d. सो इलेक्ट्रॉन्स विल एंटर 4s ऑर्बिटल फर्स्ट एंड देन इन 3d. अब क्योंकि 4s है तो s अपने में 2 इलेक्ट्रॉन्स रख सकता है. सो 2 मोर इलेक्ट्रॉन्स गेट अकोमोडेटेड हियर. और यहां तक इलेक्ट्रॉन्स कितने अकोमोडेट हो गए? 20. नाउ वी आर लेफ्ट विद वन इलेक्ट्रॉन ओनली एंड दैट इलेक्ट्रॉन विल एंटर इन डी सबशेल, दैट इज 3d1. सो इट्स मेजर कॉन्फिगरेशन विल बी 4s2 3d1. वी राइट सच टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन एज आर्गर 4s2 3d1. द रीजन बीइंग 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6. यहां तक 18 इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट हुए और ऐसी कॉन्फ़िगरेशन किसकी होती है? आर्गन की, जिसमें 18 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. सो आर्गन 4s2 3d1. इलेक्ट्रॉन्स विल एंटर 4s फर्स्ट एंड देन 3d. सिमिलरली इफ वी टेक अनदर एग्जांपल विद एटॉमिक नंबर 22, द ट्रेंड विल बी 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6, 4s2, 3d2. And in short, we can write it as AR 4s2, 3d2. So this
was of the principle that orbitals of lower energy will get first and then the electron will enter the higher energy orbitals. और जब तक कम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स फुली फिल्ड नहीं होंगे तब तक इलेक्ट्रॉन नेक्स्ट वाले ऑर्बिटल में जाएगा भी नहीं. जब तक पीछे वाले फिल्ड होंगे ओनली देन द नेक्स्ट ऑर्बिटल्स विल बी फिल्ड. हमने यही एग्जांपल क्यों लिया, क्योंकि यही बीच में चेंज था 4s और 3d का. पीछे वाला ट्रेंड एज इट इज ही चल रहा है, 1s 2s 2p 3s एंड 3p. हियर इज द डिफरेंस दैट 4s इज गेटिंग फिल्ड फर्स्ट एंड देन 3d. Moving to the next principle, that is Pauli's exclusion principle, it states that an orbital can accommodate maximum of 2 electrons. This we have done earlier also, that orbital has a capacity of to accommodate 2 electrons only. And no 2 electrons can have same set of 4 quantum numbers. किसी भी 2 electrons के चारों quantum numbers की value same नहीं होगी. For example, if we take an element with atomic number 1, एक ही इलेक्ट्रॉन है तो इसकी इलेक्ट्रॉन की फिलिंग क्या होगी, 1s1. इस केस में n की वैल्यू विल बी 1 फर्स्ट शेल, l की वैल्यू क्योंकि s है, s के कॉरेस्पॉन्डिंग l की वैल्यू क्या होती है, 0. अगर l की वैल्यू 0 है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग ml की वैल्यू क्या होगी, वो भी 0. और ms means spin quantum number, इसकी वैल्यू क्या होगी, प्लस हाफ. द रीजन बीइंग एक ही इलेक्ट्रॉन है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही होगा, तो इसलिए उसके लिए हमने क्या लिखा, प्लस हाफ. मूविंग ऑन टू द एलिमेंट विद एटॉमिक नंबर 2, इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन विल बी 1s2. इन दिस केस वी आर हैविंग 2 इलेक्ट्रॉन्स. सपोज वी हैव टू राइट the values of quantum numbers for 2 electrons, say first electron is A, second is B. If we talk about A electron, the value of N will be 1, first shell, value of L will be 0, value of ML will be 0 and value of MS will be plus half. Coming to second electron, value of N again will be 1, value of L will be 0, value of ml will again, it will be 0 and value of ms is minus half, because now in one orbital 2 electrons are there, and this we have discussed earlier also that these electrons, they are lying anti-parallel to each other. Agar ek clockwise direction hai, to dusra anti-clockwise direction mein hoga. To pehle teen values to quantum numbers ki same hongi, lekin fourth wali value different hogi. और हर ऑर्बिटल अपने में 2 इलेक्ट्रॉन्स रख सकता है, इसलिए हर एक ऑर्बिटल में किसी भी चारों क्वांटम नंबर्स की वैल्यू सेम नहीं होगी. अगर ये 3 सेम है भी तो ये वाले फोर्थ वाले क्वांटम नंबर की वैल्यू उसमें डिफरेंट होगी. सो दिस वाज द प्रिंसिपल दैट एन ऑर्बिटल कैन अकोमोडेट मैक्सिमम ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन्स एंड नो 2 इलेक्ट्रॉन्स कैन हैव सेम सेट ऑफ 4 क्वांटम नंबर्स, क्योंकि उसमें स्पिन दोनों की एंटी पैरेलल होगी, एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. कमिंग टू द नेक्स्ट रूल, दैट इज हंस रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी, इट स्टेट्स दैट इलेक्ट्रॉन पेयरिंग विल नॉट टेक प्लेस इन द ऑर्बिटल ऑफ सेम एनर्जी अंटिल ईच ऑर्बिटल इज सिंगली फिल्ड. व्हाट डज दिस मीन, वी हैव डन दैट s orbital is a single, s is a spherically symmetrical and it is one only, and in case of p, there are p subshell, there are 3 orbitals, px, py and pz. All these 3 orbitals, they are of same energy. So according to this principle, if we write the electronic configuration, suppose we have to write the electronic configuration of hydrogen, it is 1s1. For helium, it is 1s2. For lithium, now the atomic number is 3. So 1s2, 2s1. Coming to beryllium, it is 1s2, 2s2. Then boron, 1s2, 2s2, 2p1. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, then is carbon, having atomic number 6. Now,
1s2, 2s2, 2p2, but according to this rule, इसने क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग तभी होगी जब सेम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स सिंगली फिल्ड हो. मींस नाउ दिस इन 2p देयर आर 2px, 2py एंड 2pz. इसका मतलब अगर हम इसी कॉन्फ़िगरेशन को एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखें तो हम क्या लिखेंगे, 1s2, 2s2, 2px1 एंड 2py1. पहले इलेक्ट्रॉन इसमें जाएगा फिर इसमें जाएगा. नेक्स्ट कमिंग टू द एलिमेंट नाइट्रोजन हूज एटॉमिक नंबर इज 7, इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन इज 1s2, 2s2, 2px1, 2py1, 2pz1. मतलब तीनों सेम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स में पहले एक एक इलेक्ट्रॉन जाएगा फिर नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन इनको पेयर अप करेगा. हम इसे ऐसे नहीं लिख सकते कि 2px2 2py1, दिस इज नॉट द वे. सो फॉलोइंग दिस रूल, हंस रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी, दैट इलेक्ट्रॉन पेयरिंग विल नॉट टेक प्लेस इन द ऑर्बिटल ऑफ सेम एनर्जी अंटिल ईच ऑर्बिटल इज सिंगली फिल्ड. जब तक हर ऑर्बिटल एक एक इलेक्ट्रॉन से फिल अप नहीं हो जाएगा उस तब तक उन एक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन पेयर अप नहीं होगा. नाउ राइटिंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ऑक्सीजन हैविंग एटॉमिक नंबर 8, 1s2 2s2 2px2 2py1 2pz1, 2, 4, 6, 7 and 8. 8 इलेक्ट्रॉन्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन दीज ऑर्बिटल्स एंड नाउ दिस इलेक्ट्रॉन इज पेयर्ड अप जब ये तीनों ऑर्बिटल सिंगली फिल्ड हो गए. अब नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन इसमें गया और इसको पेयर अप कर लिया. उसके बाद नेक्स्ट फ्लोरीन में एटॉमिक नंबर 9, 1s2 2s2 2px2 2py2 एंड 2pz1. Then neon having atomic number 10, 1s2 2s2 2px2 2py2 and 2pz2. मतलब according to the rule की electrons की pairing same energy वाले orbitals की pairing तब होगी जब उनमें single electron fill हो जाएगा. Now we are going to discuss the case of chromium and copper. Here I have written exceptional cases. Now we will see that how these are the exceptional cases. If we have to write the electronic distribution of chromium, chromium have atomic number 24. For this, if we write the electronic distribution, it is 1s2, 2s2, 2px2, 2py2, 2pz2. 3s2, 3px2, 3py2, 3pz2. अब यहाँ तक कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 and 18. उसके बाद 4s2, यहाँ तक हो गए 20. We are having 24. Means after 4s2, the filling of 3d will take place and d orbital can accommodate maximum of 10 electrons. अब ये 10 electrons अपने में रख सकता है तो हमारे पास यहाँ 20 तक तो fill हो गए, बाकी कितने बचे, 4 electrons. Those 4 electrons will get filled in this orbital. Means finally the configuration here we get is 4s2 3d4. अगर हम इनके ऑर्बिटल्स बनाएं तो हमारे पास 4s का ये ऑर्बिटल बना और 3d में कितने ऑर्बिटल्स बनेंगे, क्योंकि इसके 5 होते हैं, dxy, dyz, dzx, dx2 - y2 एंड dz2. सो 1, 2, 3, 4, अब हमारे पास 5 ऑर्बिटल्स बन गए, dxy, yz, dzx, dx2 - y2 एंड dz2. अब हमने कहा कि इलेक्ट्रॉन्स 4s में तो 2 हैं और 3D में 4 हैं, 1, 2, 3, 4.
हंस रूल यही कहता था कि सेम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स पहले एक एक इलेक्ट्रॉन से फिल होंगे, इसलिए हमने इन इलेक्ट्रॉन्स की हर ऑर्बिटल में पेयरिंग नहीं की. नाउ व्हाई द एक्सेप्शनल केस हियर इज बिकॉज वन ऑफ द 4s इलेक्ट्रॉन इट विल शिफ्ट इन द 3d ऑर्बिटल. द रीजन बीइंग बाय डूइंग दिस, ऐसा करने से ये भी हाफ फिल्ड हो गए और ये भी हाफ फिल्ड हो गए. हाफ फिल्ड मीन्स हर ऑर्बिटल अपने में 2 इलेक्ट्रॉन्स रख सकता था. जब वो 2 इलेक्ट्रॉन्स रख सकते हैं तब हम उसे कहेंगे फुली फिल्ड. अगर उसमें 1 इलेक्ट्रॉन है तो वो हाफ फिल्ड. अब 4s के यहाँ 2 होने से दिस वॉज फुली फिल्ड बट दिस वॉज नॉट फुली, नीदर फुली फिल्ड नॉर हाफ फिल्ड, क्योंकि इसमें एक ऑर्बिटल वेकेंट था. अब क्योंकि हमारे पास ये कंडीशन होती है कि हाफ फिल्ड एंड फुली फिल्ड ऑर्बिटल्स आर मोर स्टेबल, एंड टू अचीव स्टेबिलिटी वन इलेक्ट्रॉन विल शिफ्ट फ्रॉम 4s ऑर्बिटल टू 3d ऑर्बिटल. तो हमारे पास इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या बन जाती है, 4s1 3d 5, विच इज द हाफ फिल्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन. इन द सेम वे इफ वी टॉक अबाउट कॉपर विद एटॉमिक नंबर 29, अब मैं इसकी कंबाइंड कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगी. यहाँ तो मैंने 2px 2py 2pz अलग अलग करके लिखे थे सिर्फ बताने के लिए. नाउ वील राइट द कंबाइंड कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द एलिमेंट कॉपर हूज एटॉमिक नंबर इज 29. सो नाउ द कॉन्फ़िगरेशन इज 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 एंड 3d9. 2 or 2, 4, 4 plus 6, 10, 10 plus 8, 18, 19, 20, 29, 29 electrons. Here, 4s is fully filled, but 3d is neither fully filled nor half filled. Agar hum iske orbitals banaye, to this is for 4s and this is for 3d. 1, 2, 3, 4. 4s mein fully filled, 3d mein 9 electrons, 2, 4, 6, 8 and 1, 9. Now this orbital is half filled and rest are fully filled. लेकिन अगर यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इसमें शिफ्ट हो जाए और इसमें अकोमोडेट हो जाए तो ये वाला ऑर्बिटल हाफ फिल और ये वाला फुली फिल्ड होगा. तो अकॉर्डिंग टू द कंडीशन दैट हाफ फिल एंड फुली फिल्ड ऑर्बिटल्स आर मोर स्टेबल, टू अचीव दैट स्टेबिलिटी सच टाइप ऑफ एक्सेप्शनल केसेस आर देयर when the where the electron from lower energy orbital shift to the higher energy orbital. So in this way we can write the electronic distributions of other elements also. और कई बार आपको ये गलत तरीके से लिखी भी हुए भी आते हैं क्वेश्चन में और आपसे पूछा जाता है कि क्या ये तरीका इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन लिखने का सही है या गलत. One more thing I want to tell in this कि फिलिंग 4s में ऑर्बिटल में पहले होगी और 3d में बाद में होगी, और अगर इलेक्ट्रॉन रिमूव होना होगा तो भी 4s से पहले होगा 3d से बाद में होगा. मतलब अगर किसी रिएक्शन में हमें शो करना है कि इलेक्ट्रॉन लूज किया या पार्टिसिपेट किया रिएक्शन में, तो उसमें वो इलेक्ट्रॉन 4s से पहले रिमूव होगा एज कम्पेयर टू 3d. सो दिस वॉज ऑल अबाउट क्वांटम नंबर्स and the distribution of electrons in the orbitals. Thank you.